तो गाइस आज मैं जंगल वाले रास्ते से जा रहा होता हूँ तो तभी मुझे रास्ते में गिरा हुआ एक ट्रैक्टर गाड़ी मिलता है और इसके बगल में एक टायर भी गिरा हुआ रहता है और इतना ही नहीं इसके बगल में एक बड़ा सा बॉक्स भी गिरा हुआ रहता है। फिर गाइस मैं इन सारी चीजों को अपने हाथों में उठाकर चुपके से अपने घर पर ले आता हूँ। पर गाइस रास्ते में इतना सारा सामान किसका गिरा हुआ होगा, पर अब तो ये सारा सामान मुझे मिल गया है तो अब तो ये मेरा हो गया। तो चलिए इस बॉक्स को खोलकर देखते हैं कि इसके अंदर क्या है, लेकिन उससे पहले गाइस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तभी मैं यहाँ पास ले आकर इस ट्रैक्टर गाड़ी को चलाकर देखता हूँ तो ये तो काफी बढ़िया रहता है। और जब मैं इस बॉक्स को खोलकर देखता हूँ तो इसके अंदर से तो एक खतरनाक टॉय गन निकलता है जो कि काफी बढ़िया रहता है।